आज हम लोग एक बहुत ही सिग्निफिकेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। डज क्रैकिंग द नकल कॉजेज आर्थराइटिस इन द जॉइंट्स, फिंगर जॉइंट्स? ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब हम फिंगर जॉइंट्स को स्ट्रेच करते हैं या अपने नकल्स को क्रैक करते हैं तो उससे कोई भी आर्थराइटिस नहीं डेवलप हो सकता। वो एक तरह से पॉपिंग साउंड क्रिएट होता है, क्योंकि हमारे जो जॉइंट्स होते हैं फिंगर्स के अंदर, उसके